हर बीमारी का इलाज सिर्फ सफाई और जुगाड़ नहीं होता। जनरेटर जैसी आवाज निकाल रहे इस लैपटॉप का असली ऑपरेशन करने के लिए आज मुझे आईटी पार्क से कॉल आया। मैं तुरंत लोकेशन पर पहुंचा और डायग्नोसिस स्टार्ट किया। मैंने जैसे ही लैपटॉप ऑन किया तो फैन बहुत तेज आवाज करने लगा, जैसे कोई जनरेटर चल रहा हो। मैंने सोचा पहले इसका देसी इलाज करते हैं। तुरंत फैन खोला, लुब्रिकेंट डाला और मस्त क्लीन किया, पर भाई साहब फैन तो ठीक निकला। वापस लगाया तो अब भी वही जनरेटर जैसी आवाज आ रही थी। मैं समझ गया इसका टाइम पूरा हो चुका है। फटाफट अपने बैग से न्यू फैन निकाला और इस पुराने कबाड़ के फैन को रिप्लेस किया और लैपटॉप पैक कर दिया। फिर मैंने लैपटॉप को दोबारा ऑन किया तो एकदम सन्नाटा मक्खन जैसा चल रहा था। कस्टमर खुश हो गए। फिर मैंने बिल बनाया, पेमेंट लिया और निकल गया।